इन दोनों लड़कों को अपने बहन के साथ प्रैंक करना पड़ा महंगा। लास्ट में जो हुआ आप देख नहीं पाओगे। फोटो लेकर उसका एक बड़ा बैनर प्रिंट कराया और उसे बंद गैराज के दरवाजे पर चिपका दिया ताकि बहन को लगे कि गैराज खुला है। फिर उनकी बहन अपनी लाल गाड़ी लेकर घर आई गैराज में पार्क करने के लिए। और फिर जो हुआ उसे देखकर आप हैरान रह जाओगे। मैं आपको दिखाता हूँ, लेकिन उससे पहले अगर मेरा पप्पी क्यूट है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। और इस बेचारे पप्पी को देखो, वो ठंड में भूखा है और कोई उसकी मदद नहीं करता क्योंकि सब इग्नोर कर देते हैं। अगर आप अच्छे इंसान हो तो लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में एक दिल जरूर छोड़ना। और हाँ, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि ये बिल्ली बच सके। तो अब देखो इस लड़की का रिएक्शन अपने